अरे होंडा वालों कुछ तो शर्म कर लो। ये देखो, ये होंडा की 2025 मॉडल बाइक है। और मीटर देखे आप, इसका मीटर चला है 400 कुछ। और बाइक की चैन आवाज जो है छोड़ती ही नहीं है। दोस्तों, ये जो बाइक है, ये भाई परेशान हो गया बिल्कुल। मैं ये नहीं बोलता कि सारी बाइकें एक जैसी है, लेकिन ज्यादातर होंडा में बहुत ज्यादा क्लेम आ रहा है। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं कि जुबैर भाई आप होंडा के पीछे क्यों पड़ गए। अरे भाई, अगर आप बाइक अच्छी बनाए तो हम क्यों आपके पीछे पड़े। सबसे पहले आप बाइक की आवाज सुने, जो बाइक के अंदर मसला आ रहा है। आवाज सुन रहे हैं आप? ये हालात है। देखिए, 2025 मॉडल 70 है। कंपनी 1,60,000 रुपए इस टाइम वसूल कर रही है। और आप बाइक के हालात देखें। ये कुछ पल्ले पड़ रहा है। मैं काफी सारे दोस्तों को पहले भी बोल चुका हूँ कि यार आप खुदारा होंडा का जो भी होंडा कंपनी वाले मेरी वीडियो जाती, खुदारा बाइकों को खुद चेक किया करें। आपका इतना ज्यादा नाम है यार, आप इतने अवाम से पैसे ले रहे हो, क्यों जुल्म कर रहे हो अवाम के साथ यार। आपका नाम चलता है मुझे पता है, लेकिन यार खुदारा अपनी बाइकें भी अच्छी बनाए यार। वीडियो को जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स करें, वीडियो को शेयर करें। अब मैं इसका फॉल्ट दूर करता हूँ। इस बाइक में मसला क्या है, अब आप मेरे साथ बने रहें।